रात का समय था और स्टेशन पर एक भी सवारी नहीं थी। केवल एक आदमी, राज, अपने घर लौटने के लिए आखिरी ट्रेन का इंतजार कर रहा था। अचानक उसे दूर से एक हल्की आवाज सुनाई दी। यह आवाज मानो उसे बुला रही हो। राज ने ध्यान से सुना, "यहाँ आओ।" उसने चारों ओर देखा, लेकिन कोई नहीं था। उसे अजीब सा लगा, लेकिन ट्रेन का इंतजार करने के अलावा और कोई चारा नहीं था। आवाज फिर से आई, लेकिन इस बार और करीब, "जल्दी आओ।" राज का दिल तेजी से धड़कने लगा। वो जानता था कि वह अकेला है। फिर यह आवाज कौन दे रहा था? ट्रेन का सायरन सुनाई दिया, लेकिन राज की नजरें प्लेटफार्म पर किसी धुंधली आकृति पर टिकी थीं। वह आकृति धुंधली थी, लेकिन आवाजें और तेज होती जा रही थीं। "मुझे मत छोड़ो।" राज की सांसें थम गईं। ट्रेन आई, लेकिन वह आकृति अब उसके सामने थी। उसने मुड़कर देखा, लेकिन अब वह अकेला था। केवल प्लेटफार्म पर रह गई एक चिलिंग आवाज, और ट्रेन बिना रुके चली गई। राज की गहरी चीख अब केवल एक प्रतीक बन गई थी, उस वीरान रात का। वह समझ गया कि कभी-कभी आवाजें केवल एक भूतिया याद होती हैं, जो हमें कभी नहीं छोड़ती।